दोस्तों, लाए हैं आपके लिए बहुत सारे खिलौने। देखिए हम आपके लिए दिखाएंगे। देखिए घोड़ा है, ये चलता भी है। ये देखिए घास चरने जा रहा है। ये इसको यहाँ पर रख देते हैं हम। देखिए और ये है हमारा बच्चा, बेबी छोटा सा बच्चा। देखिए दूध पी रहा है, ये बोल भी रहा है। देखिए ये चलता भी है। ओह लाइट भी जल रही है इसमें, ये कुछ गा भी रहा है। वाह, इसको भी हम लगा देते हैं घोड़े की बगल में। देखिए और बंद कर देते हैं। अब और दूसरा खिलौना लेते हैं। देखिए ये है हाथी राजा बच्चों। इसको कितना प्यारा है। और देखिए आपको इसको चला देते हैं। ओ ये तो बोल भी रहा है। देखिए बच्चों, और लाइट भी जल रही है इसमें। देखिए लाइट जल रही है इसके अंदर, और ये गा भी रहा है कुछ। कितना क्यूट है, छोटा सा। देखिए बच्चों, इसको हम लगा देते हैं उसकी साइड में। चलो उसके बगल में ही लगा देते हैं बच्चों। अब लाते हैं। ओ ये गाड़ी है पुलिस की। देखिए बच्चों, ये पुलिस की गाड़ी है। इसमें पीछे से जेबरी खींची जाती है। देखिए ये, और ये चलती भी है। ओ वाह, देखिए ओ ये हेलमेट पहन रखा है। देखो अब इसको भी हम लगा देते हैं साइड में। देखिए इधर लगा देते हैं इसको, इधर। और नेक्स्ट खिलौना लेते हैं। देखिए ये रिक्शा। वो रिक्शा है, लेडी चला रही है। देखिए इसमें कुछ दे भी रखा है। देखिए बच्चों, इससे खींच के चला देते हैं इसको। वाह अमेजिंग। वो इसको भी हम इधर की साइड में लगा देते हैं। देखिए इधर लगा दिया। अब ओ वाह, और रिक्शा आ गया। देखिए बच्चों, ये और रिक्शा आ गया हमारे पास में। वाह देखिए, ओ ये तो चलेगा भी। ओ वाह, चलता भी है ये। इसको भी हम साइड में लगा देते हैं रिक्शे के आगे। देखिए इधर लगा दिया हमने। ये नेक्स्ट लेते हैं और खिलौने हम। ओ वाह ऑटो, ये तो ऑटो है, सीएनजी से चलता है। ओ 3 टायर वाला। ओ वाह, ओ तो टैक्सी है, टैक्सी। इसको बच्चों हम लगा देते हैं इधर साइड में। थोड़ा आगे ले लेते हैं और नेक्स्ट खिलौना लेते हैं। ओ ये तो गाड़ी है बच्चों। देखिए गाड़ी है बच्चों, मॉन्स्टर कार है। ओ देखिए, ओ ये तो हाथी राजा में ठोक गई। देखो वाह, कैसी छोटी सी कार है। ओ स्प्रिंग भी दे रखी है इसमें तो। देखिए स्प्रिंग भी दे रखी है बच्चों, लाइट भी है इसको भी। और टायर देखिए इसके, ओ रबड़ वाले टायर हैं बच्चों। देखिए ओ वाह, अब इसको भी लगा देते हैं इधर साइड में। ओ ये बच्चों देखिए छोटी मॉन्स्टर कार। देखिए बच्चों इसको, इसमें भी 4 टायर दे रखे हैं बच्चों। देखिए ओ वाह, कितनी सुंदर लग रही है। कलर कैसा, येलो कलर है इसका। बच्चों नेक्स्ट खिलौना लेते हैं। देखिए हाथी। ओ वाह, डफली बजा रहे हैं। ये तो डफली बजा रहे हैं। ओ वाह अमेजिंग। ओ और दूसरा खिलौना लेते हैं अभी। देखिए ये येलो कलर का हाथी है। ओ डफली बजा रहे, नाच भी रहे साथ में तो। ओ वाह अमेजिंग। ओ तनुज की शादी में लेके चलेंगे इनको तो हम। कैसे नाच रहे हैं ये तो हम। और ढोलक वाले लेकर आते हैं डोरेमोन। देखिए बच्चों डोरेमोन है ये। तो ये नहीं बजा रहे हैं, ये बोल रहे हैं हम हमारे लिए पैसे नहीं दिए। तो दोस्तों ये बजा नहीं रहे हैं बच्चों। हम और नेक्स्ट खिलौना लेते हैं। देखिए बच्चों आपको, वो चिड़िया है ये तो रेड कलर की। वो बॉल से खेल रही है बच्चों। देखिए ओ गिरो मत, गिरो मत, आप गिरो मत ना। ओहो ये तो चिड़िया है और खेल रही है बॉल से बच्चों। अब ले लेते हैं हम कबूतर। वो बच्चों देखिए ये खड़ा हुआ है कबूतर आपके लिए, और बोल रहे हैं हम कहीं जाने वाले हैं।
तो बच्चों अब ले लेते हैं क्रेन। छोटी सी क्रेन है, कहीं पे हमारे ऑटो वोटो फंस जाए तो क्रेन से हम निकाल सकते हैं बच्चों। तो हम क्रेन को भी रख देते हैं इधर, साइड में लगा देंगे क्रेन को। हम नेक्स्ट खिलौना लेते हैं बच्चों। ओ बच्चों वाओ, ये तो दौड़ भी रहा है एरोप्लेन तो हमारा। ओ वाओ, एरोप्लेन तो दौड़ भी रहा है बच्चों, देखिए। ओ वाओ, उड़ गया। तो इसको भी हम साइड में लगा देंगे बच्चों अभी। चलो इधर साइड में लगा देते हैं बच्चों, हमने साइड में लगा दिया है। हम नेक्स्ट खिलौना लेते हैं बच्चों अभी हम। बच्चों नेक्स्ट खिलौना लेते हैं। ओ तितली, देखिए ओ बच्चों देखिए तितली। ओ वाओ अमेजिंग। और इसमें तो चटकनी भी नहीं दे रखी है, देखिए बच्चों। इसको चला के देखते हैं, चटकनी को दबा देते हैं। ओ लाइट जल रही है बच्चों इसमें तो। ओ वाओ, ओहो लाइट जल रही है इसमें तो। ओ देखो तितली कैसे उड़ रही है बच्चों, ऐसे चलती है। ओ वाओ, ओ कुछ बज भी रहा है इसमें तो, बॉल भी लग रही है देखिए। इसको लगा देते हैं साइड में बच्चों, इधर लगा देंगे अब इसको बच्चों। ओ वाओ बच्चों नेक्स्ट खिलौना लेते हैं। ओ सरदार जी, ओ बेबी सरदार जी, देखिए बच्चों ये बेबी है, छोटा सा सरदार बच्चों। देखिए वो ड्रेस भी पहन रखी है, देखिए ड्रेस भी पहन रखी है इन्होंने तो, देखिए बच्चों। वाओ कैसे सरदार जी छोटे। ओ ये तो गिर गए, देखिए बच्चों। ये छोटे वाले सरदार जी हैं तो इनको हम बिठा देंगे ओ इनके आगे, डोरेमोन हाथी जी के आगे। ये इनकी शादी में जाएंगे तो डबली बजाने, तो इनकी साइड में रख देंगे आगे, ताकि ये। ओ अगला खिलौना लेते हैं पुलिस की गाड़ी बच्चों, देखिए। ओ वाओ देखिए, ओ पुलिस वाला है ये तो, लड़का है बच्चों, और हेलमेट ही पहन रखा है। ओ वाओ टायर कितने बड़े बड़े हैं इसमें, देखिए बच्चों। ओ वाओ अमेजिंग। ओ ये तो चलती भी है बहुत तेज से। इनको भी हम साइड में लगा देंगे बच्चों, इधर हम लगा देते हैं। अब और खिलौना लेते हैं अगला तो। ओ वाह बच्चों नेक्स्ट खिलौना है हमारे पास एरोप्लेन, देखिए बच्चों ये चलता भी है। इसका नंबर है बच्चों 747, देख सकते हैं। ओ वाह कैसा छोटा सा एरोप्लेन है बच्चों ये, देखिए। इसको हम लगा देंगे साइड में। ओ वाह साइड में लग गया है बच्चों। हमारे सामने बहुत सारे ढेर खिलौने, देखिए बच्चों कितने अच्छे खिलौने हैं हमारे पास में। ओ कितने सुंदर हैं। ओ वाह, ओ देखिए गाड़ी है, ऑटो है, रिक्शा भी है। ओ वाओ अमेजिंग। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, अगला वीडियो आपके लिए लाएंगे बहुत ही अच्छा। तो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज के लिए इतना ही।